बिल्कुल ढीला कर दें, ढीला करें, ढीला, रिलैक्स। निकालें, फिर लंबा सांस निकालें, फिर निकालें, फिर निकालें, ढीला छोड़ें जिस्म, फिर टाइट, लंबा सांस लें, निकालें, रिलैक्स करें बॉडी, फिर लंबा सांस, फिर लंबा सांस लें, फिर लंबा सांस, फिर लंबा सांस। हम बिल्कुल ढीला छोड़ दें, बॉडी रिलैक्स। खड़े कर दें ऊपर, थोड़ा ढीला छोड़ दें बिल्कुल। कर दें टांग को, ढीला छोड़ें, बिल्कुल ढीला कर दें। ढीला छोड़ें, चलें गाना, रिलैक्स छोड़ें, बस ढीला छोड़ दें, रिलैक्स करें, बिल्कुल ढीला छोड़ें, बस ऐसे ही लूज़ छोड़ दें, बिल्कुल ढीला। अभी इसमें थोड़ा सा दर्द आएगा, उससे परेशान नहीं होना, 1-2 मिनट में ठीक हो जाएगा। गर्दन सीधी रखें, ढीला छोड़ दें बाजू, बस ऐसे ही रखना है, हिलाना नहीं है, रिलैक्स कर लें, बस आराम से बैठ जाए, रिलैक्स। अभी हिलाना नहीं है इसको जब तक दर्द है, जिस्म सीधा, गर्दन सीधी, ढीला छोड़ दें, ढीला, ढीला छोड़ें, बस। अब कैसा लग रहा है? उठें, खड़े हों, चल के चेक करें। अब बताएं कैसा लग रहा है आपको? अभी अल्हम्दुलिल्लाह अच्छे, बिल्कुल बिल्कुल बॉडी ऐसा लगता है जब फ्रेश हो गया है, जवान हो गया। अल्लाह आपको सेहत दे। कैसा फील हो रहा है आप? अभी अल्हम्दुलिल्लाह अच्छे। पहले बहुत तकलीफ था, जब इधर से इलाज किया, फिर आपने 3 महीने पहले इलाज करवाया था? जी सर, आप 3 महीने पहले किया। अब आपको कैसा फील हो रहा है? अभी फुल बॉडी एडजस्टमेंट के बाद क्या लग रहा है आपको? अभी बिल्कुल ऐसा पेट है, लेकिन 3 महीने पहले इलाज किया, मैं बहुत मुतमईन हो गया, बिल्कुल पहले से बहुत बेहतर हो गया। इसलिए फिर दोबारा आया। इंशाल्लाह अभी ऐसा हो गया ना, कहीं ये मेरे बदन में दर्द है ही नहीं। अल्लाह आपको सेहत दे। बस इसमें थोड़ा सा आपने ख्याल करना है, अभी एहतियात करनी है, ठीक है? क्योंकि झुक के वज़न उठाना वो तरीका ही गलत है। अगर आप वो करेंगे तो फिर मसला दोबारा भी आ सकता है, तो इसलिए एहतियात ज़रूर रखनी है, ठीक है? ज़्यादा वज़न नहीं उठाना, ज़्यादा झुकना नहीं है, मसल पे ज़्यादा प्रेशर नहीं डालना, ठीक है? बाकी अल्लाह आपको सेहत दे, दुआ में याद रखें। अल्लाह इंशाल्लाह। थैंक यू। बहुत अच्छा।